सो हेलो दोस्तों, अगर आपको यहाँ पे अपने नाम की जियो रिंगटोन सेट करना है तो उसके लिए सबसे पहले माई जियो एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना होगा। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे जियो टोन इस पर क्लिक कर देना होगा। जैसे दोस्तों आप लोग यहाँ पे जियो टोन पे क्लिक कर देते हैं, जियो टोन पे क्लिक करने के बाद अभी आप लोग यहाँ पे एक ऑप्शन देख सकते हैं नेम जियो टोन, इस पर क्लिक कर देना होगा। जैसे दोस्तों आप लोग यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, अभी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे नाम की यहाँ पे जियो रिंगटोन आ चुकी है। उसके बाद आपको जिस भी नाम से यहाँ पे जियो रिंगटोन चाहिए वो यहाँ पे सर्च कर लीजिएगा। जैसे सर्च करने के बाद आप लोग यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे जियो करण नाम से यहाँ पे रिंगटोन आ चुकी है। सो इसको मैं प्ले करके आपको दिखा देता हूँ। करण को कॉल करने के लिए तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों ने यहाँ पे देखा मेरे नाम से यहाँ पे रिंगटोन आ चुकी है। इसको सेट करने के लिए यहाँ पे सेट के बटन पे क्लिक कर देना और जैसे यहाँ पे क्लिक कर देते हैं आपकी रिंगटोन सक्सेसफुली सेट हो जाएगी। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक जरूर से कीजिएगा। अगर चैनल पर नए आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू।